छींक आ गया था तो अब क्या यार पोंछ लो ना भाई, साफ तो है कपड़ा तुम लोग का। क्या से पूछे? अरे छींक आ गया था भाई, किससे पूछे? छींक आ गया था यार। अरे यार, अबे भाई मजाक कर रहे थे यार, मजाक कर रहे थे यार। भैया इधर हॉल है कहीं पे, मूवी का हॉल, मूवी जिसमें यहाँ मूवी देख सके? हाँ ये है ना, देखो इधर सीधा क्या वो एसी है? हाँ एसी भी है, एसी है उसमें? एसी फैमिली के साथ। फैमिली के साथ ऐसे नॉन अकेले? आप सब अगर आप गर्लफ्रेंड लेके गए तो? भाई बोलिए तो भले जाने दे। मतलब यही ना आगे? इधर से आगे निकलिएगा ना, मोड़ मेन रोड है ना, मोड़ पे ठीक है, थैंक यू थैंक यू कहीं से भी देगा तो बोलिएगा। थैंक यू। सुनना भाई, इधर कोई हॉल है मूवी वाला हॉल, मूवी जिसमें मूवी देख सके या फिर? हाँ हाँ है तो आगे। कहाँ पे बता देना, जगह से बता देना। तब इधर आगे जाके पूछेंगे तो बता देना हमको। हाँ चल ठीक है, थैंक यू। थोड़ा सा ठीक आ गया था तो। एक्सक्यूज मी, इधर हॉल या फिर मूवी वाला हॉल है कोई इधर? दिस बंदो किधर है? इधर इधर से इधर लेफ्ट। हाँ नेट खत्म हो गया, मैंने इसलिए पूछना पड़ रहा है। हाँ आगे भी तो पूछेंगे तो वो बता देगा। थैंक यू। भाई यहीं रहते हो? झरिया में ही रहते हो? मतलब इधर हॉल या पेट्रोल पंप कुछ है नहीं? हॉल मूवी वाला हॉल देखने के लिए? किधर? आपको इधर बाजार निकलना पड़ेगा। कैसे रास्ता? यहाँ से पहले आप सीधा निकल जाइए। यहाँ से रास्ते सीधा रोड निकल जाइए। मतलब वहाँ से सीधे इधर से कोई रास्ता? इधर से बहुत आप नए आते इधर से अपने जाते हैं, थोड़ा अल्टर रूट है। यहाँ से सीधे निकल जाइए फिर वहाँ चल ठीक है फिर, थैंक यू, मिलते हैं। हेलो मैम, आप यहीं रहते हो? तो मुझे वो हॉल, यहाँ पे हॉल या फिर पेट्रोल पंप है कुछ? इधर मिल जाएगा? थैंक यू। छन से जो टूटे कोई सपना, जग सुना सुना लागे, जग सुना सुना लागे, कोई रहे ना जब अपना, जग सुना सुना लागे, जग। सुनना भाई, तुम लोग यहीं रहता है झरिया में? अरे यार हम यहाँ नया है तो हमको हॉल मूवी देखना था थोड़ा, तो मूवी का हॉल है क्या किधर? हाँ वो नाम वाम कुछ है क्या हॉल का? तो आगे जाएंगे मिल जाएगा ना? चल ठीक है भाई, ठीक, थैंक यू। भाई ये क्या लगा दिया भाई? अरे रोई क्या हो, छींक आ गया था तो अब क्या यार पोंछ लो ना भाई, साफ तो है कपड़ा तुम लोग का। क्या से पूछे? अरे छींक आ गया था भाई, किससे पूछे? छींक आ गया था यार। अरे यार, अबे भाई मजाक कर रहे थे यार, मजाक कर रहे थे यार, मजाक कर रहे थे भाई, मजाक कर रहे थे। क्या कहना भाई? वही मैं ना लौटा आने। एक्सक्यूज मी, हेलो मैम, इधर देशबंधु हॉल या फिर इधर किधर से जाना है रास्ता? हाँ तो थैंक यू। वो यहीं रहते तुम लोग? कहाँ? इधर की सुनो ना, अरे यार इतना जल्दी में इधर देशबंधु हॉल या फिर हॉल कोई है? इधर देखिए यहाँ से आप जाइएगा ना तो बहुत जल्दी बताना पड़ेगा, कुछ समझ में नहीं। यहाँ से इधर कटिएगा ना, यहाँ से सीधा फिर इधर चल जाइए, फिर मेन रोड निकल जाएगा, फिर वहाँ से टेम्पो को बोलिएगा देशबंधु जाना पड़ेगा। इधर से रास्ता? हाँ यहाँ से चलिए। अच्छा ठीक है, हम चल जाएंगे, ठीक है थैंक no, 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 no. हाय नी तेरा
ਕੁੱਕਾ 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 ਬਿੱਲੂ ਨੀ ਤੇਰਾ ਕੁੱਕਾ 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 ਨੀ ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਮੁਕਾਵੇ ਨੀ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਵੜਦਾ ਜਾਵੇ ਹੋ ਨਖਰਾ ਫੁੱਲ ਵਿਖਾਵੇ ਹਾਏ ਨੀ ਤੇਰਾ ਕੁੱਕਾ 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 ਬਿੱਲੂ ਨੀ ਤੇਰਾ ਕੁੱਕਾ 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 ਕਲਕੱਤੇ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦਾ ਗੁਜਰਾਤ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦਾ ਗੁਜਰਾਤ ਤੋਂ ਤੰਗ ਮੈਨੂੰ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ ਬੇਬੀ ਕੱਲ ਰਾਤ ਤੋਂ ਹਾਂ ਬੇਬੀ ਕੱਲ ਰਾਤ ਤੋਂ ਕਲਕੱਤੇ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦਾ ਗੁਜਰਾਤ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦਾ ਗੁਜਰਾਤ ਤੋਂ